दोस्तों, अभी इस सीज़न में खांसी और बुखार सभी को लगभग 80% लोगों को हो रहा है। ये दवाई देखिए जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये दवाई अभी स्टोर से ले लीजिए। ये दवाई मैंने अपने परिवार में मतलब सभी को, मेरे लगभग खांसी और जुखाम और बुखार, ये तीनों चीज़ लगभग मैं देख रहा हूँ। 5 मेंबरों को मेरे घर में अभी खांसी जुखाम बुखार है। और ये दवाई आखिरी मतलब मैं काफ़ी दवाई यूज़ की मैंने, लेकिन कोई सी भी दवाई से असर नहीं हुआ। तब जा कर के मुझे किसी ने, मेडिकल स्टोर वाले ने सलाह दी कि आप ये दवाई लीजिए और इस दवाई का यूज कीजिए। हाँ, इस दवाई से थोड़ा नींद ज़रूर आती है, लेकिन दवाई इस समय अभी की जो खांसी है बहुत असर कर रही है। मतलब मैंने पहली ही खुराक दी थी बच्चों को और लगभग नहीं कहूँगा ज़्यादा तो 50% आराम मुझे दिखाई दिया। अभी पूरे देश में फैली हुई है खांसी, ये मतलब कहो वायरस या वायरल, ये मुझे पता नहीं किस तरीके की चीज़ चल रही है, क्यों वो लोगों को सबको खांसी हो रही है, सभी बच्चों को और बड़ों को भी देख रहा हूँ मैं। मेरे घर में बुज़ुर्ग हैं, बुज़ुर्गों को भी हो रही है। लेकिन ये दवा पिलाने के बाद एक झटके में करीबन 50% खांसी डाउन पड़ गई। अब जो है और अच्छे से बच्चे सो भी पा रहे हैं, नहीं तो रात भर जग रहे थे बच्चे खांसी से और बुखार से। बुखार के लिए तो आप पैरासीटामोल ले सकते हैं, बाकी ये जो दवाई है खांसी के लिए बेस्ट है, बेस्ट क्वालिटी दे रखी है। मतलब आप यूज करोगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कि कितनी अच्छी दवाई है। मैं इसलिए इसको वीडियो बना कर डाल रहा हूँ कि आप लोगों की हेल्प हो सके अभी, क्योंकि अभी हर घर में मैं देख रहा हूँ कि हर घर में लगभग सभी को खांसी और बुखार की शिकायत है। क्योंकि डॉक्टरों के पास अच्छी खासी लाइन देख रहा हूँ मैं, और मैं जा रहा हूँ स्टोरों पर भी, डॉक्टरों के पास भी, तो देखता हूँ केवल यही बीमारी, एक खांसी जुखाम और खांसी बुखार, खांसी बुखार, ये चीज़ चल रही है। आप लोग अपने बच्चों को और बड़े बुजुर्गों को और सभी को, आप खुद हो, अपने आप भी आपको हो रखी है अगर खांसी वैसे, तो ये यूज कीजिए और देखिए इसका असर। बहुत अच्छी दवाई है, कोडी स्टार के नाम से दवाई है ये। कफ सिरप लीजिए और यूज कीजिए और कमेंट में बताइए मुझे कि आपको दवाई का असर कैसा लगा, दवाई अच्छी है या नहीं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।